Hello students, in this video we are going to discuss about very important topic of coordination compounds, coordination complexes, that is factors affecting the stability of coordination complexes. Factors affecting the stability of coordination complexes. सो बेटा कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्सिस की जे आप गल करिए कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्सिस के दो पार्ट होंगे साढ़े को बेसिकली कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्सिस के होंगे एक तो होंगे मैटल इट मे बी मैटल एटम और इट मे बी मैटल आयन प्लस वी हैव लाइगेंड्स द मैटल एटम और आयन दे आर सराउंडेड बाय द लाइगेंड्स सो जिहड़ी कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्सिस की स्टेबिलिटी आ वो दो फैक्टर्स से डिपेंड करती है पहला है मैटल एटम या आयन जो भी है उसकी नेचर से ते दूसरा लाइगेंड की नेचर से द नेचर ऑफ मैटल एज वैल एज द नेचर ऑफ लाइगेंड ये दोनों दी नेचर कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्स की स्टेबिलिटी नू अफेक्ट करेगी तो पहला आप डिस्कस करते हैं नेचर ऑफ मैटल नेचर ऑफ मैटल आयन और एटम How the nature of metal atom or iron affects the stability of complex? तो first जिहड़ा factor है that is charge on the metal. Metal दे उपर charge किन्ना है तो charge दी बजाए we deal with charge density. So what is charge density? Charge density is equal to charge upon volume. चार्ज डेंसिटी चार्ज दे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ ते वॉल्यूम दे इनवर्सली प्रोपोर्शनल आ जेड़ा मैटल आयन जेड़ा मैटल एटम वड्डा होगा उहदी चार्ज डेंसिटी घट होगी या जिहदे उपर चार्ज ज़्यादा होगा उहदी चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होगी जेड़ा छोटा होगा उहदी भी चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होगी तो मोर इज चार्ज डेंसिटी किसी भी मैटल आयन की जिन्नी ज़्यादा चार्ज डेंसिटी होगी मोर चार्ज डेंसिटी इंप्लाइज मोर स्टेबिलिटी सीधा सीधा हिसाब जिन्नी ज़्यादा चार्ज डेंसिटी होएगी मैटल दे उपर उहदे कॉम्पलैक्स की स्टेबिलिटी उन्नी ही ज़्यादा होएगी सिंपल रीज़न आ मैटल दे उपर अगर चार्ज ज़्यादा होएगा वह लाइगेंड्स नूं फर्मली एंड स्ट्रोंगली बाउंड करके रखेगा बाइंड करके रखेगा उन्हों का बॉन्ड स्ट्रोंग है बिकॉज लाइगेंड इलैक्ट्रॉन लैके आ रहा इलैक्ट्रॉन नैगेटिवली चार्ज होंगे आ तो अगर मैटल के उपर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा आ तो वह इलैक्ट्रॉन्स नू फर्मली होल्ड करके रखेगा टाइटली बाउंड करके रखेगा तो फिर वो स्टेबिलिटी जी इनक्रीज़ करेगी फॉर एग्जाम्पल बहुत सिंपल जी एग्जाम्पल आप गल करते हैं दो कॉम्पलैक्स आ एफ ई सी एन सिक्स थ्री नैगेटिव एंड एफ ई सी एन सिक्स फोर नैगेटिव ये जी आयरन आ इट इज़ आयरन थ्री पॉजिटिव और ये आयरन इज़ आयरन टू पॉजिटिव Now iron, iron both are same, but charge is different. In this case, charge density will be more, and in this case, charge density of iron will be less. So aula complex definitely more stable hoega. More stable complex. And this will be comparatively less stable complex. Aap aina de log beta di value bhi dekh sakde. Is case de vich log beta is 31. And in this case, log beta is 8.3. What was beta? Beta ki cheez hundi apa padhya hoya in detail. That is the stability constant, overall stability constant. Edi value jinni zyada, unni stability zyada. Dusra beta factor saade kol aa janda va size of metal ion. To size of metal ion, small metal. Ions form stable compounds. Reason being, आ रहा reason, जेड़े छोटे होंदे आ, जेड़े metal ions छोटे होंदे, volume घट होगा, volume घट होने के नाल charge density ज़्यादा होएगी, और अगर charge density ज़्यादा होएगी,
ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇਨ ਡਿਟੇਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਲਾਈਗੈਂਡਸ ਦੇ ਲਈ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੌਂਡਸ ਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਟਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਲਾਈਗੈਂਡ ਨੂੰ ਟਾਈਟਲੀ ਹੋਲਡ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇਗੀ ਤਾਂ ਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਕੰਪਲੈਕਸ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ। ਨੈਕਸਟ ਬੇਟਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਚਾਰਜ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ। ਔਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਆਫ ਮੈਟਲ ਆਇਨ, ਮੈਟਲ ਦੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ। ਦੇਖੋ ਮੈਟਲਸ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਟਲਸ ਆਲਵੇਜ਼ ਗਿਵ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ, ਦੇ ਆਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, ਬਟ ਔਨ ਦਾ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨੇਚਰ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਮੈਟੈਲਿਕ ਕਰੈਕਟਰ, ਆਪਾਂ ਮੈਟਲਸ ਨੂੰ ਦੋ ਕਲਾਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਕਲਾਸ ਏ ਮੈਟਲਸ ਐਂਡ ਕਲਾਸ ਬੀ ਮੈਟਲਸ ਔਨ ਦਾ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਚਾਰਜ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ, ਔਨ ਦਾ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਕਰੈਕਟਰ ਦਾ ਮੈਟਲਸ ਆਰ ਡਿਵਾਈਡਡ ਇਨ ਟੂ ਟੂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼। ਕਲਾਸ ਏ ਮੈਟਲਸ ਕਿਹੜੀਆਂ ਵਾ? ਹਾਈਲੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮੈਟਲਸ, ਦੇ ਆਰ ਹਾਈਲੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਣ ਔਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਘੱਟ ਹੋਣ। ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਆਰ ਲੈਸ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਲਾਸ ਏ ਮੈਟਲ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਐਲਕਲੀ ਮੈਟਲਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਐਲਕਲਾਈਨ ਅਰਥ ਮੈਟਲਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਡੀ ਬਲੋਕ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਡੀ ਬਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਵਾਲੇ, ਸਕੈਂਡੀਅਮ, ਟਾਈਟੇਨੀਅਮ, ਵੈਨੇਡੀਅਮ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਈਟਰ ਮੈਟਲਸ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਹਲਕੀਆਂ ਮੈਟਲਸ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਾਂ ਪੀ ਬਲੋਕ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਮੈਟਲਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਘੱਟ ਹੋਣ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕਲਾਸ ਏ 'ਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਵਾ। ਕਲਾਸ ਬੀ ਇਸ ਤੋਂ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਲੈਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਂਡ ਦੀ ਮੈਟਲਸ ਹੈਵਿੰਗ ਮੋਰ ਨੰਬਰ ਆਫ ਜਾਂ ਹਾਈ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਯੂਜੁਅਲੀ ਹੈਵੀ ਮੈਟਲਸ, ਹੈਵੀ ਮੈਟਲਸ ਕਿਹੜੀਆਂ? ਡੀ ਬਲੋਕ ਦੀਆਂ ਹੈਵੀ ਮੈਟਲਸ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿਸੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਰੋਹੋਡੀਅਮ, ਪੈਲੇਡੀਅਮ, ਸਿਲਵਰ, ਪਲੈਟੀਨਮ, ਇਰੀਡੀਅਮ, ਮਰਕਰੀ, ਲੈਡ, ਗੋਲਡ ਐਟਸੈਟਰਾ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੋਲਡ, ਸਿਲਵਰ, ਪਲੈਟੀਨਮ, ਪੈਲੇਡੀਅਮ, ਰੋਹੋਡੀਅਮ, ਇਰੀਡੀਅਮ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੈਵੀ ਮੈਟਲਸ ਆ, ਇਹ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲਸ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕੀਤੀਆਂ। ਮਰਕਰੀ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤਾਂ ਗਰੁੱਪ ਨੰਬਰ 12 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹ, ਤਾਂ ਇਹ ਡੀ ਬਲੋਕ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲ ਆ। ਜ਼ਿੰਕ, ਕੈਡਮੀਅਮ, ਮਰਕਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਨੀਚੇ ਪਏ ਜ਼ਿੰਕ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ। ਇੱਥੇ ਲੈੱਡ ਆ ਗਿਆ, ਲੈੱਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੋਨ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲ, ਪੀ ਬਲੋਕ ਦੀ ਆ ਇਹ, ਪਰ ਇਹ ਹੈਵੀ ਮੈਟਲ ਆ ਇਹ। ਤਾਂ ਇਹ ਉਹ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲਾਸ ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ ਐਂਡ ਇਹ ਲੈਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮੈਟਲਸ ਆ। ਕਲਾਸ ਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਲਕਲੀ ਮੈਟਲਸ, ਐਲਕਲਾਈਨ ਅਰਥ ਮੈਟਲਸ, ਸਮ ਨੋਨ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲਸ, ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨ ਮੈਟਲਸ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਲਾਈਟਰ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਲੈਂਸ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਗਰੁੱਪ ਦੀਆਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਮੈਂਬਰਸ ਹੋਣ, ਫੈਮਿਲੀ ਦੀਆਂ ਫਸਟ ਮੈਂਬਰਸ, ਲਾਈਕ ਸਕੈਂਡੀਅਮ, ਟਾਈਟੇਨੀਅਮ, ਵੈਨੇਡੀਅਮ। ਹੁਣ ਕਲਾਸ ਏ ਅਤੇ ਕਲਾਸ ਬੀ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਲਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਕੰਪਲੈਕਸਿਸ ਦੀ। ਤੋ ਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਆਫ ਕੰਪਲੈਕਸ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨੇਚਰ ਆਫ ਮੈਟਲ ਦੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲਾਸ ਏ ਦੀਆਂ ਮੈਟਲਸ ਆ ਫੋਰਮ ਸਟਰੋਂਗ ਬੌਂਡਸ ਵਿਦ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਲਾਈਗੈਂਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਰੋਂਗ ਬੌਂਡਸ ਅਤੇ ਸਟੇਬਲ ਕੰਪਾਊਂਡਸ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ? ਕਲਾਸ ਏ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਟਲਸ ਆ, ਦੇ ਫੋਰਮ ਸਟਰੋਂਗ ਕੰਪਲੈਕਸਿਸ, ਸਟਰੋਂਗ ਬੌਂਡਸ ਵਿਦ ਦ ਲਾਈਗੈਂਡਸ ਹੈਵਿੰਗ ਸਮਾਲ ਡੋਨਰ ਐਟਮਸ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਡੋਨਰ ਐਟਮਸ ਸਮਾਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹਾਈਲੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨੈਗੇਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸਮਾਲ ਡੋਨਰ ਐਟਮਸ, ਹਾਈਲੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨੈਗੇਟਿਵ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ NH3, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ H2O। ਤੋ ਇੱਥੇ ਡੋਨਰ ਐਟਮ ਕੀ ਆ? ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ।
इथे डोनर एटम की है ऑक्सीजन, फ्लोराइड लाइगेंड एफ नैगेटिव, इथे डोनर एटम है फ्लोरीन। तो ये जड़े लाइगेंड्स आ नाइट्रोजन वाला, ऑक्सीजन वाला, फ्लोरीन वाला, ए क्लास ए मैटल्स के नाल स्ट्रोंग कॉम्पलैक्सिस की फॉर्मेशन करते हैं। दे फॉर्म स्ट्रोंग कॉम्पलैक्सिस विद क्लास ए मैटल्स। क्लास बी मैटल्स फॉर्म स्ट्रोंग कॉम्पलैक्सिस विद या स्टेबल कॉम्पलैक्सिस विद लाइगेंड्स having bigger donor atoms kede, ek ta jede less electronegative hon, te dusra unna di khasiyat ki hove, capable of accepting electrons फ्रॉम मैटल्स, जिन्हों आप पाई बॉन्डिंग बोलते हैं, पाई बॉन्डिंग या बैक बॉन्डिंग, ये भी आप इन डिटेल पढ़ चुके हैं। तो यह जे लाइगेंड्स नू पाई एसिड लाइगेंड बोलते हैं, आप प्रीवियस वीडियो लैक्चर आप डिटेल डिस्कस किया ये बारे। तो जेडे यह जे हो गए लाइगेंड्स वो क्लास बी मैटल के नाल स्ट्रोंग कॉम्पलैक्सिस की फॉरमेशन करेंगे। हम जिदा फॉर एग्जाम्पल दो कॉम्पलैक्सिस अपने को ए जी एफ एंड ए जी आई, मतलब सिल्वर दा एफ नैगेटिव दे नाल बॉन्ड, सिल्वर दा आई नैगेटिव दे नाल बॉन्ड। सिल्वर इज क्लास बी मैटल, लेकिन एफ नैगेटिव इज दैट लाइगेंड विच इज टू फॉर्म स्टेबल बॉन्ड विद क्लास ए मैटल। एफ नैगेटिव छोटा डोनर एटम है, तो यह सिल्वर दे नाल स्ट्रोंग बॉन्ड नहीं बनाऊगा, सिल्वर दे नाल आई नैगेटिव स्ट्रोंग बॉन्ड बनाऊगा। आई नैगेटिव इज बिगर डोनर एटम। तो इस करके जिहड़ा आ वाला अगर असी बॉन्ड की गल करते हैं, दिस इज अ वीक बॉन्ड, ए एक वीक बॉन्ड आ, बट दिस बॉन्ड इज वेरी स्ट्रोंग बॉन्ड। तो इस तरीके नाल आपां गल करते हैं। सो दिस इज अबाउट द इफेक्ट ऑफ नेचर ऑफ मैटल अपॉन द स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स। नेक्स्ट वी आर टू डिस्कस द दैट हाउ नेचर ऑफ लाइगेंड affects stability of complex, जिहड़ा complex दे विच ligand आ उहदी नेचर ते stability किस तरीके नाल डिपेंड करदी आ। तो सब तो पहला बेटा इहदे अंडर आ जांदा size and charge of ligand, तो इहदे विच भी सेम चीज़ बेटा, small size and high charge density। Small size and high charge, they both lead to high charge density. Ligand की charge density भी जिन्नी ज़्यादा होएगी वो ligand उन्ना ही strongly metal दे नाल bond बनाएगा, because उहदे कोल negative charge ज़्यादा होगा, metal कोल positive charge आ, तो negative positive की attraction उन्नी ज़्यादा होएगी। So more is the negative charge density upon ligand, more will be the stability of complex. Like for example we have complex FeF2 positive and FeCl2 positive. In a dono cases de vich iron the oxidation state hai 3 positive is the oxidation state of iron in both the complexes. Lekin ligand different ha, metal same ha, ligand different ha, ede vich F negative ha, ede vich Cl negative. F negative is smaller in size, Cl negative is bigger in size. So उहदे नाल की आ, इहदी charge density F negative दी ज़्यादा होएगी, Cl negative दी charge density घट होएगी। और आपां हुणे पढ़ के आए हाँ high charge density leads to more stable complex। तो इस complex दे लई log beta दी value 6 आंदी आ, और इस complex दे लई log beta दी value just 1.3 आंदी आ। And more is the value of log beta means more is the stability of complex. So this complex is more stable because of high charge density of the ligand F negative fluoride. Next beta saade kol aa janda va basic character of ligand.
सो बेसिक करैक्टर ऑफ लाइगेंड का मतलब की है, टेंडेंसी टू डोनेट इलेक्ट्रॉन पेयर, टेंडेंसी टू डोनेट इलेक्ट्रॉन पेयर। लाइगेंड दे कोल इलेक्ट्रॉन पेयर हैगा आ, गुड। जे ओ इलेक्ट्रॉन पेयर नू दे ही नहीं रहा ईजीली तो फिर वो गुड न्यूक्लियोफाइल या गुड बेस नहीं होया। तो जे वो इलेक्ट्रॉन पेयर नू ईजीली डोनेट नहीं कर पा रहा तो फिर वो बॉन्ड स्लो बनेंगे और स्टेबल नहीं होंगे। आप चाहते हैं कि बॉन्ड जल्दी बनन, कॉम्पलैक्स स्टेबल होवे, उदे वास्ते लाइगेंड दी जिहड़ी बेसिक करैक्टर आ वह ज़्यादा होना चाहिए, मतलब लाइगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर ईजीली डोनेट कर सकता होवे। जे लाइगेंड अपना इलेक्ट्रॉन पेयर ईजीली डोनेट नहीं कर पा रहा तो वो कॉम्पलैक्सिज जोड़े आ स्टेबल नहीं होंगे। लेकिन जोड़ा ए वाला कॉन्सैप्ट है बेटा, ए दिस इज़ एप्लीकेबल जस्ट फॉर क्लास ए मैटल्स, मतलब लाइगेंड की जी इस बेसिक करैक्टर का कंपैरिजन आ आप क्लास ए मैटल्स के नाल जो कॉम्पलैक्सेशन करवानी आ उदों आप कर सकते हैं। क्लास बी मैटल्स के वास्ते इस तरह का कोई भी कोरिलेशन नहीं है, वो होर बहुत सारे रोल जोड़े प्ले करते हैं जेडे कि स्टेबिलिटी अफेक्ट करते हैं। तो जोड़ा आ वाला फैक्टर है बेसिक करैक्टर ऑफ लाइगेंड्स, दिस अफेक्ट्स द स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्पलैक्सिज ऑफ क्लास ए मैटल्स ओनली, not class B metals, because for class B metals other factors are also there which play important roles in deciding the stability. Next factor hai beta sade kol steric factor, steric effects ligand de vich. Steric effects means bulkiness, size aur bulkiness, jinna jyada bulky ligand hoega jinne ode upar jyada substitution hoi hogi हैवी होगा वह उन्ना ही उदा जड़ा बॉन्ड आ मैटल दे नाल वो वीक होएगा, उन्ना ही उदा कॉम्पलैक्स लैस स्टेबल होएगा। सो जिहड़े स्टेरिकली बल्की लाइगेंड्स हुंदे आ उन्हां दे कॉम्पलैक्सिज लैस स्टेबल हुंदे आ, और जिहड़े स्टेरिकली हिंडर्ड या बल्की लाइगेंड्स नहीं हुंदे, स्टेरिकली लाइट हुंदे आ वेट दे विच, उन्हां दे कॉम्पलैक्सिज हमेशा ज़्यादा स्टेबल हुंदे आ। फॉर एग्जाम्पल वी हैव NH2, CH2, CH2, NH2, this is ethylene diamine, एक ligand है bidentate ligand ethylene diamine, this is not a substituted ligand, इहदी substituted form की आ जिहड़े nitrogen दे उपर दो hydrogen आ इन्हां नूं methyl दे नाल replace कर दिता गया। इस तरीके द हाइड्रोजन प्रेजेंट अपॉन नाइट्रोजन दे आर रिप्लेस्ड बाय मिथाइल ग्रुप, सो दिस इज़ वेरी बल्की लाइगेंड, ये बहुत बल्की हो चुके लाइगेंड। तो ये जड़े कॉम्पलैक्सिज आ स्टेरिकली क्राउडेड नहीं हैगा, दिस इज स्टेरिकली क्राउडेड स्टेरिकली बल्की और क्राउडेड, इहदे कॉम्पलैक्सिज लैस स्टेबल होंगे एंड इहदे कॉम्पलैक्सिज मोर स्टेबल होंगे कंपैरेटिवली। ठीक है जी, तो स्टेरिक क्राउडिंग नहीं चाहिए सानू फॉर स्टेबल कॉम्पलैक्सिज। तो एक लास्ट फैक्टर है लाइगेंड दी नेचर वाला, वो है कीलेट इफेक्ट। तो इस वीडियो दे विच मैं इहदे बारे बहुत थोड़ा दसूँगा, देयर इज़ अनदर वीडियो which only explains the chelate effect, which explains only the chelate effect, ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਰੈਫਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ chelate effect ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। chelate effect ਕੀ ਆ, ਪ੍ਰੈਜੈਂਸ ਆਫ ਰਿੰਗਸ ਇਨ ਦਾ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕੰਪਾਊਂਡ, ਦੇਅਰ ਆਰ ਸਮ ਲਾਈਗੈਂਡਸ ਵਿਚ ਕੈਨ ਫੋਰਮ ਮੋਰ ਦੈਨ ਵਨ ਬੋਂਡਸ ਐਟ ਵਨ ਟਾਈਮ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੋਲੀਡੈਂਟੇਟ ਲਾਈਗੈਂਡਸ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਪੋਲੀਡੈਂਟੇਟ ਲਾਈਗੈਂਡਸ जेडे के एक टाइम ते एक तो ज़्यादा बॉन्ड्स बनाते हैं वो होंगे पॉलीडेंटेट लाइगेंड्स। पॉलीडेंटेट लाइगेंड्स जदों भी कॉम्पलैक्सेशन करनगे मैटल दे नाल तां मैटल दे विच डेफिनेटली रिंग दी प्रेजेंस होएगी, मतलब एक क्लोज्ड रिंग बनी होगी एंड दैट इफेक्ट इज़ कॉल्ड कीलेट इफेक्ट एंड सच टाइप ऑफ कॉम्पलैक्स इज़ कॉल्ड कीलेट कंपाउंड, कीलेट कॉम्पलैक्स बोलते हैं उन्हों आपां। नाउ फॉर एग्जाम्पल कंपेयर दीज टू कंपाउंड्स, ये भी निकल का कंपाउंड आ निकल टू पॉजिटिव चार्ज, ये भी निकल का कंपाउंड आ विद निकल टू पॉजिटिव चार्ज, ये छे अमोनिया लाइगेंड्स लग गया विच आर मोनोडेंटेट लाइगेंड्स,
और ये 3 इथाइलीन डायमीन लगे, आ इथाइलीन डायमीन उपर लिखा हुआ है NH2CH2CH2NH2 एंड बॉन्डिंग टेक्स प्लेस थ्रू दीज टू नाइट्रोजन एटम्स साइमल्टेनियसली, दोनों नाइट्रोजन एटम्स इकट्ठे ही बॉन्डिंग करेंगे। तो आ एक लाइगेंड हो गया, आ दूजा लाइगेंड हो गया, आ तीसरा लाइगेंड हो गया। नाउ यू कैन सी दैट ये रिंग्स बनिया, देखो आ एक रिंग आ 1 2 3 4 5 फाइव मैंबर रिंग, एक होर रिंग आ 1 2 3 4 5 अनदर रिंग 1 2 3 4 5, तो तीन साढ़े को फाइव मैंबर रिंग्स आ एंड सच टाइप ऑफ कंपाउंड इज कॉल्ड कीलेट कंपाउंड एंड दिस इफेक्ट इज कॉल्ड कीलेशन एंड सच लाइगेंड इज कॉल्ड कीलेटिंग लाइगेंड। तो इथाइलीन डायमीन ये कीलेटिंग लाइगेंड आ और जो कीलेटिंग लाइगेंड कॉम्पलैक्स फॉर्मेशन करते हैं तो कॉम्पलैक्स की स्टेबिलिटी नॉर्मल लाइगेंड तो नॉर्मल कॉम्पलैक्स तो ज़्यादा होंगी आ। अगर आप लॉग बीटा की गल करिए इट इज़ 8.61 और अगर आप लॉग बीटा की गल करिए इट इज़ 18.28। नाउ यू कैन कंपेयर द लॉग बीटा वैल्यूज मच मोर दैन दिस, इस कॉम्पलैक्स की लॉग बीटा की वैल्यू इस कॉम्पलैक्स के लॉग बीटा की वैल्यू तो कि ज़्यादा, यदा मतलब ये बहुत ज़्यादा स्टेबल कॉम्पलैक्स आ। तो दिस इज कीलेट इफेक्ट, इनू असी कीलेट इफेक्ट कहने दैट एक्सट्रा स्टेबिलिटी हैड बाय द कॉम्पलैक्स बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ कीलेटिंग लाइगेंड्स एंड रिंग्स इन इट्स स्ट्रक्चर इज कॉल्ड कीलेट इफेक्ट। तो कीलेटिंग लाइगेंड्स हमेशा मोर स्टेबल कॉम्पलैक्स की फॉर्मेशन करते हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट द वेरियस फैक्टर्स दैट अफेक्ट द स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कॉम्पलैक्स।